हेलो फ्रेंड्स, आज पीनल्स किचन में हमने बुलाया है मेरे मम्मी को। ये है मिसेस स्मिता ठक्कर। नमस्ते। ये परली वैजनाथ में रहते हैं। मेरे मम्मी और पापा, उन्हें सेहत संबंधी कोई भी तकलीफ रही तो वे घरेलू नुस्खे आजमा के ही उसका उपाय करते हैं, अपनी सेहत का ध्यान रखते हैं। हमारे किचन में ऐसी कई चीजें हैं जिनके द्वारा हम ओमेटिंग, सर दर्द, सर्दी, इसका इलाज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम आपसे यही सारे टिप्स शेयर करने वाले हैं। जैसे उमेटिंग 2 इलायची गैस पर काली करके उसका पाउडर बना के दिन में 3 बार पानी के साथ लीजिए, उसमें बहुत राहत मिलेगी। कभी नौशिया भी फीलिंग होती रही, ओमेटिंग जैसा होता रहा, तो इलायची को गैस पर सेक ले, उसका पाउडर बना के उसको दिन में 2-3 बार ले, उससे बहुत इफेक्ट होगा। अगर खांसी होती रही हो तो लवंग गैस पर काले काले करके उसका पाउडर बना के दिन में 3 बार पानी के साथ लीजिए, या तो गुड़ पाउडर या गुड़ दिन में 3 बार थोड़ा थोड़ा ले सकते हैं। लौंग को गैस पे सेक कर उसका पाउडर बना ले और वो पाउडर दिन में ले पानी के साथ, या फिर गुड़ को यानी जैगरी, उसका छोटा पीस आप दिन में 2-3 बार ले, तो उससे भी आपको खांसी में तुरंत राहत मिलेगी। आपको सर्दी हो तो हल्दी का पानी गुनगुने पानी में पाव चम्मच हल्दी डालकर पी सकते हैं। और आपको एसिडिटी हो तो काली मिरी दिन में 2 बार दोपहर में 11 बजे या शाम को 4 बजे आप पानी के साथ ले सकते हैं। उससे एसिडिटी में तुरंत आराम मिलता है। अक्खी काली मिरी रही ना, वो लेना है 2 बार दिन में, सुबह 11 बजे, दोपहर को 4 बजे 4-5 पीस ले, पानी के साथ निगल ले, उससे एसिडिटी में बहुत राहत मिलती है। आपको सर्दी में या खांसी में कोई तकलीफ हो तो आप हल्दी पाव चम्मच, घी पाव चम्मच, सूंठ पाव चम्मच और गुड़ 1 चम्मच मिक्स करके छोटी छोटी गोली बना के दिन में 3 बार ले सकते हैं। उससे हर एक सर्दी में या खांसी में राहत मिल सकती है। हल्दी, घी और सौंठ पाउडर वो गुड़ में डालना है, मिक्स करके उसकी छोटी छोटी गोलियां बना के वो आप ले सकते हैं। इससे आपको जुकाम और सर दर्द में असर होता है। अगर आपके घुटनों में दर्द हो तो हल्दी आधा चम्मच गरम करके उसमें चुटकी भर चूना डालना, आधे चम्मच शहद डाल के उसका मलहम बना के घुटनों को आधे घंटे तक लगा के रखना, गर्म पानी से धोना। दिन में 3 बार आप कर सकते हैं। यह मलहम लगाना बहुत राहत मिलती है। अगर आपके मुंह में छाले आए हो तो डींग का एक टुकड़ा रखने का या खोबरा रखने का, गीला या सूखा, या खड़ी साकर मुंह में रख के आपको बहुत राहत मिलेगी। मुंह में छाले आए तो गोंद, डिंक जो गोंद बोलते हैं, वो रख सकते हैं मुंह में, या फिर खड़ी शक्कर और नारियल का छोटा पीस, कोकोनट का छोटा पीस, वो रखे मुंह में, तो जो मुंह में छाले आते हैं तो उसमें इससे राहत होती है। मेरे पापा जो 70 इयर्स के, वो ऐसे ही घरेलू नुस्खे आजमाते हैं, इससे उनकी इम्यूनिटी इतनी स्ट्रांग है, वो अभी भी योगासन करते हैं और शीर्षासन करते हैं, वो अभी भी मयूरासन करते हैं। और इसका राज भी यही है कि ये रोज, मेरे मम्मी और पापा रोज रात को हल्दी वाला दूध लेते ही है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट रहता है, उससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। और पापा रोज मॉर्निंग में 1 लीटर जितना पानी पीते हैं और अपनी सेहत का ध्यान रखते हैं। हमें पानी तो दिन में 3 से 4 लीटर पीना ही चाहिए। आपको सेहत संबंधी कोई भी जानकारी चाहिए तो आप बिंदास पूछ सकते हैं।
कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो। ऐसे ही नुस्खे लेकर हम फिर से आएंगे। अगर आपको हमारे नुस्खे अच्छे लगे हो तो लाइक करिए, सबके साथ शेयर कीजिए। आपने अगर मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन बटन को हिट करिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे तुरंत आ जाएगा। नमस्ते। नमस्ते।